आप सभी लोगों को राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको एक भक्तमाल की कहानी सुनाने वाला हूँ। कहानी क्या सत्य घटना है। ये जो घटना है ये गोवर्धन का है, गोवर्धन महाराज का है। और एक हमारे बहुत सिद्ध संत हुए या कुछ भी कह लो, वो गोवर्धन में एक बाबा रहते थे। ये थोड़ी पुरानी बात है पर ये है हकीकत बात, ज़्यादा पुरानी भी नहीं है। एक बाबा रहते थे, तो वो बाबा क्या करते थे ना कि सारा दिन वो भजन वजन तो करते नहीं थे। वो सारा दिन एक रेडियो लेके अपने कानों के पास लगा के पुराने गाने सुना करते थे। और वो बाबा डेली ऐसे करते थे, ना भजन ना पूजा ना पाठ, वो सिर्फ गाने सुनते। अगर लोगों की नज़रों में जैसे वो बैठते थे तो वो हमेशा पुराने गाने लगा लेंगे, उसको सुनते रहेंगे। लोग भी ये कहेंगे कि बाबा को कि अरे बाबा, कुछ भजन पूजा पाठ तुम तो कुछ करते नहीं हो, और फिर तुम ये रेडियो सारा दिन सुनते रहते हो, क्या फ़ायदा। अब जितने लोग जाएं तो बाबा को ताने मारे कि अरे गोवर्धन महाराज पे हैं और ऊपर से आप कैसे बाबा हैं कि खाली रेडियो सुनते हैं और कुछ भजन पूजा पाठ नहीं करते। ऐसे समय बीतता जाता है, बाबा को लोग आते हैं, ताने मारते हैं, बोलते हैं। और एक भक्त के जो जीवन होता है ना, वो ऐसा ही होता है कि वो बर्दाश्त करते रहते हैं। बाबा कुछ नहीं करता, सिर्फ पुराने गाने लगाते और अपना सुनते रहते बिंदास होके। वो किसी से कोई मतलब नहीं होता था उन्हें, अपना गाने सुनते। एक दिन बहुत ज़्यादा अति हो गई, बहुत ज़्यादा लोगों ने बोलना स्टार्ट कर दिया कि वो बाबा इन सब चीज़ों से दुखी हो गए बहुत ज़्यादा। तो बाबा, एक एक बंदा आया और उसने कहने लग गया कि बाबा, आप तो सारा दिन पुराने गाने सुनते रहते हो, आप भजन वजन कुछ करते नहीं हो, तो कैसे आपको श्री जी मिलेगी, कैसे आपको ठाकुर मिलेंगे, और कैसे गोवर्धन महाराज आपको मिलेंगे। जब आप सारा दिन पुराने रेडियो सुनते रहते हो तो आपको तो नहीं होगा, आपका तो निकुंज जाना ही नहीं होगा। अब बाबा को बात दिल पे लग गई कि हमें निकुंज नहीं जाने को मिलेगा अपने श्री जी के वहाँ। ये कैसे कह सकता है कि हमें निकुंज नहीं मिलेगा। ये तो नहीं हो सकता कि भाई, एक भक्त को सबसे बड़ी बात ये होती है कि एक भक्त को कोई ताने मार देना कि तुम्हारा ये नहीं हो सकता, तुम्हारे श्री जी तुम्हें अपनाएंगे नहीं, तो वो एक भक्त के अंदर ऑटोमेटिकली ये आ जाती है, ऐसा कैसे हो सकता है। क्योंकि उस भक्त को ही पता होता है कि उसको श्री जी कितना प्यार करती हैं, श्री जी उसको कितना चाहती हैं। ये एक भक्त को ही पता होता है, बाकी किसी को नहीं पता कि वो उसको लोग जज सिर्फ उसको देख के करते हैं जज, कि वो कैसे चल रहा है या क्या कर रहा है। वो देख के, वो जो अनदेखा भजन करता है ना, वो लोगों को नहीं पता लगता। पर लोग क्या करते हैं, सवाल उठाते हैं, लोगों के ऊपर बोलते हैं। तो वो बाबा के साथ हुआ। बाबा को लोगों ने बहुत कुछ कहा, बाबा सुनते आए थे, पर अब बर्दाश्त से बाहर हो गई। क्योंकि बात अपनी श्री जी पे आ गई बाबा की, कि अरे श्री जी पे बात आ गई कि भाई श्री जी कैसे तुम्हें निकुंज ले जाएंगी, कैसे आपका नित्य लीला में प्रवेश होगा बाबा, जब आप सारा दिन पुराने गाने और इन फिल्मी दुनिया के लोगों को सुनते रहते हो तो कैसे होगा। बाबा की ये बड़ी बड़ी लंबी लंबी जटाएं, बहुत लंबी लंबी बाबा की जटाएं थी। बाबा फिर कुछ कहते नहीं, बाबा सिर्फ इतना ही बोलते हैं, ये जो ये जो तुम देख रहे हो ना, ये जटाएं अपने कानों पे लगाओ, अपने कानों पे लगाओ ये जटाएं, फिर बताना कि मैं कितना भजन करता हूँ। तो बाबा की जैसे वो भक्त उठाता है और अपने कानों पे लगाता है, जैसे बाबा की जटाओं के उसमें से आवाज़ आती है, राधा राधा श्री राधा राधा, राधा राधा श्री राधा राधा, श्री राधा राधा राधा, जय राधा राधा राधा। उस जटा के अंदर से आवाज़ आ रही थी, राधे राधे की धुनी लग रही थी। और वो व्यक्ति भी सुन के नतमस्तक होता है कि बाबा धन्य है आपकी भक्ति, धन्य है बाबा आप। और बाबा के पास धीरे धीरे भीड़ लगने लगी लोगों की, उनकी जटाओं के नीचे, उनकी जटाओं से राधा नाम सुनते सुनते। बहुत थोड़ी सी पुरानी बात है ये, जहाँ तक कि मुझे ध्यान है। उनका स्थान भी मुझे गोवर्धन में पता है, एक जगह है वहाँ पे। अब वो बाबा अचानक, वो कहाँ समाधि उमाधि उन्होंने कुछ लिया नहीं, पर वो अचानक ही गायब हो गए बाबा। पता नहीं कहाँ हैं। ऐसे जो संत होते हैं, जो दिव्य संत होते हैं ना, वो जब लोगों को पता लगता है तो फिर छुप जाते हैं, वो लोगों के सामने नहीं आते। इसलिए नहीं आते कि लोग परपंच में वो नहीं फंसना चाहते। और ऐसे बरसाने में, वृंदावन में, गोवर्धन में ऐसे हजारों संत हैं
जो गुप्त रूप से रहते हैं, जिनको देख के पता ही नहीं लगेगा कि आपको वो उनके पास इतनी बड़ी शक्ति है। आप सभी लोगों को यहीं तक अपनी वाणी को विराम दूँगा और आप सभी लोगों से एक चीज़ कहना चाहूँगा। आप लोग बताइएगा कि ये भक्तमाल की कैसी लगी आप लोगों को? ऐसे भक्त के जितने भक्तों की चरित्र हैं वो आप लोगों को सुनने को मिलेगा इस चैनल पे। मैंने सोचा कि आप सभी लोगों को एक-एक भक्त की कहानियाँ ज़रूर डेली का सुनाऊँ। तो आप सब लोग बताइएगा, अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो बताइएगा, नहीं लगी हो तो वो भी बताइएगा। राधे राधे, जय श्री कृष्णा, श्री राधा वल्लभ, श्री हरिवंश।